अगर गाइज मैं आपसे बोलूं कि कैरी मिनाटी बहुत ज्यादा हफ्सी और लवंडिया बाजू ठरकी हो चुके हैं तो तुम मेरे बातों को विश्वास नहीं करोगे, नहीं नो। इसीलिए मैंने प्रूफ लाया है, प्रूफ देखो। और ये सब हरकत देखने के बाद कैरी मिनाटी के स्ट्रीम पे जो स्ट्रीमर थे और वो रिप्लाई कुछ यूं देते हैं शायरी से। चोट चोट के सुबह हो गई, लंड पे पड़ गए छाले। चोट चोट के सुबह हो गई, लंड पे पड़ गए छाले। चूत फट के गुफा हो गई, बाहर है चुनने वाले। I got broads in Atlanta, to the lean, the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van, legacies.